दोस्तों, यह बच्चा चोर इस बच्ची की माँ को पीछे कुछ सुंघाकर बेहोश कर देता है और बच्चा को वहां से लेकर भाग जाता है। तभी खेतों में काम कर रहा आदमी सब कुछ देख रहा होता है और बच्चा चोर को पीछा करने लगता है। भागते भागते चोर को आखिर में पकड़ ही लेता है। तभी यह चोर बच्चा को देकर भाग जाता है। ये आदमी बच्चे की माँ के पास ले जाने लगता है। दोस्तों, मदद करने वाले के साथ भगवान हमेशा साथ खड़ा होता है। दोस्तों, अगर आप भी मदद करना चाहते हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें, तभी यह बच्चे को लौटा देता है।